Hello everyone, welcome back to Excel Learning. This is your digital learning platform and today we are going to continue the chapter Atithi or Guest, which is the part of ISC, the book Prism. So this particular chapter has been divided into six parts और last video में video one में हम लोगों ने part one and two किया था तो if you have not watched that particular video then please go and watch the link has already been given in the description box and today we would start from part three that means please open at page number 129 से आज हम लोग शुरू करेंगे she was her parents only child who is she चारुशशि okay चारुशशि जो है वो अन्नपूर्ण और मोतीलाल बाबू का बस एक ही संतान है सोल क्लेमेंट ऑन देयर अफेक्शन देयर वाज नो एंड टू हर विलफुलनेस एंड ऑब्स्टिनेसी बहुत इंपॉर्टेंट दो पॉइंट है कैरेक्टरिस्टिक मार्क कर लो दैट शी हैड नो एंड ऑफ हर विलफुलनेस एंड ऑब्स्टिनेसी शी हैड हर ओन ओपिनियंस अबाउट फूड cloth and hairstyles but there was no consistency in them that means she is very fickle minded theek hai unka khud ka opinion hai food ko leke cloth ko leke hairstyle ko leke lekin unka koi bhi opinion zyada din tak nahi rehta hai that means she is very fickle minded whenever she was invited out her mother was terrified that she would make impossible demands over dress so yahan pe ek sense of fright शो कर रहा है अन्नपूर्णा के लिए कभी भी अगर बाहर से कहीं से इनविटेशन आए तो अन्नपूर्णा जो है चारुशशि की मम्मी वो डर जाती थी कि पता नहीं अब चारुशशि क्या डिमांड कर बैठेगी सम काइंड ऑफ इम्पॉसिबल डिमांड ओवर ड्रेस ये एमसीक्यू के लिए मार्क करके रखो इफ हर हेयर स्टाइल डिसप्लीज्ड हर टू डू एंड रीडू इट मेड नो डिफरेंस एंड मियरली लेड टू अ टैंट्रम सो मान लो कि वो रेडी हो रही है और अपना उनका खुद का हेयर स्टाइल पसंद नहीं आया तो वो बाल खोलेगी फिर से बांधेगी खोलेगी फिर से बांधेगी इस तरह से वो करती रहेगी एंड फाइनली इट क्रिएट्स अ लॉट ऑफ ट्रबल फॉर एवरी मेंबर ऑफ द फैमिली शी वॉज लाइक दिस विथ एवरीथिंग सो दिस इज हर जनरल कैरेक्टरिस्टिक ओके बट इफ शी वॉज इन अ गुड मूड शी वॉज एमिनेबल टू एनी थिंग एंड वुड शो एक्सेसिव लव फॉर हर मदर हगिंग हर किसिंग हर लविंग इन एन अनबैलेंस्ड वे द गर्ल वॉज अ पजल ये पॉइंट मार्क करके रखो बहुत इंपॉर्टेंट है तो अगर उनका मूड खराब हुआ तो कैसी रहती है वो वी ऑलरेडी हैव कम टू नो लेकिन अगर उसका मूड अच्छा रहा तो She shows excessive love for her mother. Okay, she hugged her, she kissed her, she loved in an unbalanced way. So the girl is a complete puzzle. No one can understand her mood. उसे समझ कोई नहीं सकता है, ठीक है? But now her volatile feelings begin to concentrate in fierce animosity towards Tarapado and she caused exceptional trouble to her parents. Animosity मतलब enmity. लेकिन अभी जो है उनके मन में एक enmity हो रहा है किसको लेके Tarapado को लेके और जो कि बहुत ज्यादा problem create कर रहा है उनके मम्मी पापा के लिए. At means she scowled and pushed her plate away. She would complain about the cooking, slap the maid and object to everything. So it shows the sense of rudeness of Charushashi. कि वो जब खाने बैठती है बहुत ज्यादा कंप्लेन करती है प्लेट वो फेंक देती है और इवन आउट ऑफ एंगर व्हाट शी डिड वन डे शी स्लैप्ड द मेड ओके सो दिस पर्टिकुलर सेंस ऑफ बिहेवियर this particular set of behavior shows the rude side of Charushashi the more that Tarapado's accomplishment impressed her and others the more angry she became so Tarapado ko wo jitna pasand kar rahi thi aur baki log bhi jitna zyada pasand kar raha tha utna zyada gussa ho rahi thi kaun Charushashi okay She would not admit that he had any virtues at all. Undeniable evidence of them made her even more critical. On the night that Tarapado sang about Kush and love, Annapurna thought, "Wild animals can be tamed by music, so perhaps my daughter will soften." So, ये भी एक बात है कि मतलब उस दिन उस रात को जब लव कुश का जो गाना है जो पांचाली है वो जब सुना रहा था सो एवरीबडी लाइक्ड इट और अन्नपूर्णा थॉट दैट म्यूजिक में एक ऐसा पावर है कि वो वाइल्ड एनिमल को भी शांत कर सकता है सो आई बिलीव दैट मीन्स अन्नपूर्णा ट्रूली बिलीव्स अन्नपूर्णा
आई मीन हैज कंप्लीट फेथ, बिलीव करती है क्या कि तारा पौधों का जो सॉन्ग है वो चारू शशि को भी काम कर देगी. हाउ डिड यू लाइक इट चारू, शी आस्क्स. शी गेव नो आंसर, मियरली टॉस्ड हर हेड, इंप्लाइंग आई डिड नॉट लाइक इट एट ऑल एंड शैल नेवर लाइक. सो शैल नेवर लाइक शोज दैट शी इज वेरी ऑब्स्टिनेट, ठीक है, स्टबर्न है. तो जब अन्नपूर्णा ने उनसे पूछा कि कैसा लगा तुम्हें, तो उसने आंसर दिया, मुझे अच्छा नहीं लगा और ना तो मुझे कभी अच्छा लगेगा. सो ना तो मुझे कभी अच्छा लगेगा, ये चारू शशि का जो एक्सट्रीम एंगर है वो रिप्रेजेंट कर रहा है. रियलाइजिंग दैट चारू वॉज जेलस, हर मदर स्टॉप्ड शोइंग अफेक्शन टू तारापदो इन फ्रंट ऑफ हर. आफ्टर डार्क व्हेन चारू हैड गॉन टू बेड आफ्टर ईटिंग अर्ली, अन्नपूर्णा वुड सीट बाय द डोर ऑफ द केबिन एंड मोतीलाल बाबू एंड तारापदो वुड सीट आउटसाइड एंड एट अन्नपूर्णा रिक्वेस्ट तारापदो वुड सिंग. तो अब अन्नपूर्णा की मम्मी, सॉरी अन्नपूर्णा यानी कि चारू शशि का मम्मी, वो समझ गए कि नहीं, अब मुझे बंद करना होगा. क्या मेरी बेटी के सामने तारा पौधों के लिए इतना अफेक्शन शो करना ये ठीक नहीं है. तो वो उन्होंने बंद भी कर दिया, कम भी कर दिया, ठीक है. लेकिन रात को जब चारू शशि जल्दी डिनर करके सो जाती थी, तब दरवाजे पे अन्नपूर्णा बैठती थी और बाहर मोतीलाल बाबू और तारापोतो बैठता था और फिर वो जो लव कुश का जो गाना है, जो पांचाली सॉन्ग है, वो गाता था. विद हिज सिंगिंग द गॉडेस ऑफ द स्लीपिंग डार्केंड होम्स ऑन द बैंक वुड सिंक इनटू अ टेरेस एंड अन्नपूर्णास हर्ट स्वेल्ड विद लव एंड अप्रिसिएशन. बट चारू वुड गेट अप एंड शाउट फियरफुली एंड एंग्रीली, मदर आई कांट गेट टू स्लीप विद दिस नॉइज. शी फाउंड इट क्वाइट अनबियरेबल टू बी सेंट टू बेड ऑन हर ओन व्हाइल हर पेरेंट्स सैट एंड लिसेंड टू तारापदोस सिंगिंग. सो अब वो गाना गाता था, ठीक है, पांचाली सॉन्ग गाता था, तो अब चारू शशि उठ जाती थी और चिल्लाती थी कि मम्मी मैं नहीं सो पा रही हूं. अब वो किसी भी हालत पे वो ये बियर नहीं कर पाती थी कि मेरे मम्मी पापा वहां पे बैठे हैं या फिर मेरी मम्मी वहां पे बैठी है और मैं यहाँ पे सोऊंगी. ओके, सो समहाउ शी वांट्स टू क्रिएट अ डिस्टेंस बिटवीन तारापदो एंड हर पेरेंट्स. द नेचुरल फियर्सनेस ऑफ दिस फायरी ब्लैक आइड गर्ल, फायरी ब्लैक आइड गर्ल keywords for Charu Shashi, fascinated Tarapodo. He would tell her stories, sing her songs, play her the flute, make great efforts to win her round, but with no success at all. Only in the afternoons when he bathed in a solemn river, sporting his hair, pure body in a swimming display worthy of a young water god. यहाँ पे water god कौन है? यहाँ पे water god है तारापदो. ओनली देन कुड शी नॉट हेल्प बीइंग अट्रैक्टेड जस्ट अ लिटिल बिट. शी वुड वॉच हिम देन बट शी डिड नॉट रिवील हर इंटरेस्ट टू एनीवन. एंड बॉर्न एक्ट्रेस दैट शी वॉज, कैरीड ऑन नीटिंग अ वुलन स्कार्फ विद अपेरेंट इनडिफरेंस टू तारापदोस वाटर स्पोर्ट्स. तो यहाँ पे एक बहुत ही रोमांटिक सेटिंग ऑथर ने क्रिएट किया है. अब देखो ऑथर यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि धीरे धीरे तारापदो जो है उनके दिल में भी, उनके मन में भी एक लाइकिंग आ रहा है किसके लिए, चारू शशि के लिए, ठीक है. He would play, he would tell stories, sing her song, play her flute, make great efforts to win her round. So he always put his effort to win her, but he was not at all succeeded. Only in the afternoons, जब पॉन्ड में तारापदो नहाता था, ठीक है, प्योर बॉडी इन स्विमिंग डिस्प्ले वर्दी ऑफ अ यंग वाटर गॉड एंड एट दैट टाइम ही लुक्स लाइक अ वाटर गॉड बिकॉज ही इज अ ब्राह्मीन बॉय. बहुत फियर है, बहुत ही क्यूट है, बहुत ही प्यारा है, बहुत ही एडरेबल है. सो व्हेन ही टेक्स हिज बर्थ इन द पॉन्ड इन द आफ्टरनून ही लुक्स लाइक अ वाटर गॉड. ओनली देन कुड शी नॉट हेल्प बींग अट्रैक्टेड जस्ट अ लिटिल बिट. तभी जाके तो वही एक मोमेंट है जब चारू शशि उनके लिए एक अट्रैक्शन फील करती थी. ओके, शी वुड वॉच हिम देन बट शी डिड नॉट रिवील हर इंटरेस्ट टू एनीवन. तो अब चारू शशि को
अच्छा लगता था वो, लेकिन वो कभी भी अपना जो इंटरेस्ट है उनके लिए शी नेवर रिवील्ड इट बिकॉज शी इज अ बॉर्न एक्टर. ये एक लाइक यू नो लाइक काइंड ऑफ एप्रिसिएशन है चारू शशि के लिए. कैरीड ऑन नीटिंग अ वुलन स्कार्फ विथ अपेरेंट इनडिफरेंस टू तारापोदोस वाटर स्पोर्ट्स. और वहां पे लाइक वो एक्टिंग कर रही थी, मतलब वो देख रही थी कुछ वुलन स्कार्फ को नीट करते करते. उनका मेन मोटिव यही था कि वो तारापोदो को देखी. बट द वे शी बिहेव्स एज इफ शी डज नॉट एट ऑल केयर who is doing what. She was so busy, she was so, you know, like engrossed in knitting. I hope the concept is clear. Now, number four. Tarapodo took no notice of Nandigram when they passed it. So, what was Tarapodo's main purpose? His main purpose was to get down at Nandigram. But when Nandigram passed, he did not even notice. The large boat, sometimes, large boat a key phrase hai jo aap log use kar sakte ho, sometimes with its sail up, sometimes towed, proceeded slowly on down rivers and tributaries. Tributaries means chota jo nadi hota hai, river hota hai. And the days of passengers too flowed with a soft and easy pace through the pace of beauty of the scene. So, यहाँ पे ये बताया जा रहा है, इस तरीके से ये जो सीन है इसे डिस्क्राइब किया जा रहा है कि जब नंदीग्राम क्रॉस कर गया, क्योंकि पहले नंदीग्राम आएगा उसके बाद काठाली आएगा, ठीक है, तो नंदीग्राम जब क्रॉस कर गया, तारापोदो डिड नॉट इवन नोटिस. ऑल द पीपल वेर ऑन द बोट वॉज फ्लोइंग वेरी सॉफ्टली विद एंड ऑल द पैसेंजर्स यू नो लाइक दे वेर बीहोल्डिंग द नेचुरल ब्यूटी. सो द वे विथ the way with calmness and you know like the slow progress was there of the boat, similarly all the passengers' days were also flowing like the boat and they all were enjoying the scenic beauty. No one was in any kind of hurry. Kisi ke dil mein, kisi ke jeevan mein kisi tarah ka hurry nahi tha. Long afternoons were spent bathing and eating, and as soon as dusk fell, the boat was moored at a village ghat by trees buzzing with crickets and aglow with fireflies. So it's a kind of regular duty of the boat ki evening mein boat jo hai wo moor kiya jata tha kahan, kisi village ghat mein. After about 10 days of this, the boat arrived at Kathalia MCQ. ठीक है, लगभग 10 दिन के बाद वो काठालिया ग्राम में वो जो बोट है वो पहुंचा. पोनीज एंड पैलंक्विन वेर सेंट फ्रॉम द हाउस टू रिसीव द जमींदार अ गार्ड ऑफ ऑनर विद बाम्बू लाठीज फायर राउंड्स ऑफ ब्लैंक्स रैशियसली इकोड बाय द विलेज क्रोज. अब वो जमींदार है तो उनके घर से पोनीज भेजा गया, पैलंक्विन यानी कि पालकी भेजा गया, ठीक है, और गार्ड भी था, सब कोई हाथ में लाठी लेके, और फायर भी हो रहा था, ब्लैंक फायर. मीनवाइल तारापोदो स्लिप्ड ऑफ द बोट एंड क्विकली लुक्ड राउंड द विलेज. अब तारापोदो बहुत फ्लेक्सिबल है, मैंने पहले ही कहा था. सो ये सब जब वहां पे कांड हो रहा है तब तारापोदो देन एंड देयर ही जस्ट स्लिप्ड ऑफ द बोट एंड ही टुक अ राउंड ऑफ द विलेज कॉलिंग वन विलेजर दादा एंड अदर खुड़ा, खुड़ा मीन्स चाचा, ओके, एंड अदर दीदी एंड एंड अदर मासी. तो किसी को वो दादा बुला रहा था, किसी को चाचा, किसी को दीदी, किसी को मासी, इस तरह से ही जस्ट यू नो लाइक यू नो he was mixing up with the people of the village. He established friendly relations with everyone in a couple of hours. बस कुछ ही घंटों में सारे villagers से वो एक friendly relation जो है बना लिया था. Because he had no normal ties, he could get to know people with amazing ease and speed. बहुत important क्वालिटी है तारापोदो का कि उनका कोई पर्सनल या फिर कोई यू नो फाउंडेशन नहीं था. सो देयर वाज अ चांस फॉर हिम टू नो पीपल इनफिनिटी टू देयर इनफिनिटी. विद इन अ फ्यू डेज ही हैड वन ऑल हर्ट्स. सो ही वाज अ गुड चार्मर. ही मिक्स्ड विद एवरीवन ऑन इक्वल टर्म्स. ही वाज अनकन्वेंशनल येट एबल टू अडॉप्ट टू एनी सिचुएशन टू वर्क विद बॉयज. He was a boy, yet somehow separate and special. कि वो मतलब you know like वो हर किसी से, हर एक बंदे से, हर एक इंसान से वो एकदम इक्वली मिलता था. कि जब किसी बच्चे से मिलता था तो मान लो कि वो भी बच्चा बन जाता था. With older people, he was not a boy, yet not too precocious either. और जब बड़ों से वो बात करते थे तब वो ना बच्चों की तरह बिहेव करता था ना बहुत ही बुरे बड़ा हो गया वो इस तरह से बिहेव करता था. विथ हर्डर्स ही वॉज अ हर्डर येट ऑल्सो अ ब्राह्मीन. यानी कि जब हर्डर से वो मिलता था बात करता था तब मान लो कि वो भी हर्डर हो जाता था, लेकिन ही नेवर
lost his own identity, that he was a Brahmin boy. He joined in with things as if he used to tell them all his life. He would be chatting in the sweet shop. The sweet maker would say, could you mind the shop for a while? I shall not be long. So, maan lo ki sweet shop mein gaya hai, to sweet shop owner jo hai, bhai, tum 2 minute ke liye baith sakte ho, main zyada der nahi lagunga, main aa jaunga. Cool as a cucumber, haan? Ekdam, koi baat nahi. Tarapada sat there, keeping the flies of sweet meats with a leaf. He could even make sweets himself, knew something of weaving, and was not completely ignorant of how to turn a potter's wheel. To wo koi baat hi nahi unke liye, haan, zarur, theek hai. चाचा आप जाओ, मैं दुकान पे बैठा हूँ. वो दुकान पे बैठ भी गया, वहां पे सब फ्लाई जो था उनको भी भगा रहा है, वो कभी कभी मिठाई भी बना रहा है. इवन ही नोज टू टर्न द पॉटर्स व्हील, दैट मीन्स ही इज अ पैकेज ऑफ ऑल द क्वालिटीज एंड वर्च्यूज. Tarapada reigned over the whole village. There was just one young girl whose hatred he simply could not overcome. Who is the girl? The girl is Charusashi. So he had won all the villagers. लेकिन चारुशशि का जो हेट्रेट है वो सह नहीं पा रहा था. Perhaps it was because this girl so fiercely wished him to leave that he stayed on so long. But चारुशशि now proved how hard it is to fathom even a juvenile female mind. तो ऐसा भी हो सकता है कि वो बहुत दिन से वहां पे रह रहा था, सब कोई उसे चाह रहा था, पसंद कर रहा था, प्यार कर रहा था. ये एक रीजन है चारुशशि के लिए दैट शी वॉज हेटिंग तारापदो. Bamun Thakurun's daughter Sonamoni, now this is the next character, had been widowed at the age of 5. MCQ, ठीक है? वो widow हो गया at the age of 5. She was Charu's playmate. She had been ill for a while and had not been able to go out to see her friend. So, बहुत दिन से वो तबियत खराब है उनका, तो वो बाहर नहीं जा पा रही है चारू से मिलने. When she recovered and came to see her again, a rift between them came about for almost no reason. So when she came to meet, when both of them met after a long time, there was a quarrel, there was a dispute between both of them without any reason. क्योंकि पहले हम लोगों ने ये जाना है कि चारुशशि जो है वो अभी बहुत रूड हो चुका है. So somehow किसी भी रीजन पे उन दोनों में झगड़ा लग गया. चारु had been speaking at length about Tarapada. She hoped by saying what a precious asset he was to astonish and intrigue her friend. तब चारुशशि वहां पे तारापदों के बारे में बात कर रहा था, बहुत लंबा लंबा भाषण दे रही थी और वो शो ऑफ करना चाह रही थी कि देखो कितना इंपॉर्टेंट है, कितना अच्छे एक एसेट है तारापदों हमारे लिए. और वो ऐसा भी चाह रही थी कि लाइक Sonamoni वुड फील काइंड ऑफ जेलस एनवी. बट व्हेन शी डिस्कवर्ड ही वॉज नोन टू Sonamoni दैट ही कॉल्ड Bamun Thakurun मासी एंड दैट Sonamoni कॉल्ड हिम दादा. व्हेन शी हर्ड दैट ही नॉट ओनली ट्रीटेड मदर एंड डॉटर टू कीर्तन ट्यून्स ऑन हिज फ्लूट बट हैड At Sonamoni's request made her a bamboo flute that he had picked her fruits from high branches and flowers from the thorny ones. When she heard all these, darts of fire stabbed her. बहुत ही अच्छा एक लाइन है. तो अब देखो वो वहां पे चारुशशि वहां पे जाके तारापद के बारे में बहुत बड़ी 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 बात कर रही थी, ठीक है? तो अब जब उनको पता चला कि Sonamoni ऑलरेडी तारापदों को जानती है, क्यों? क्योंकि याद करो वो बोर्ड से उतर के किसी को दादा, किसी को मासी, किसी को चाचा, ऐसे करके सबसे एक रिलेशनशिप जो है एक रिलेशन एस्टेब्लिश कर रहा था. तो जब उनको ये पता चला कि यानी कि Sonamoni के मम्मी को तारापदों ने मासी कहा है और Sonamoni ने उसे दादा कहा है, ये सब जब उन्होंने जाना तो मान लो कि उनका एकदम एंगर जो है, उनका जो गुस्सा है वो एकदम और ज्यादा बढ़ गया. उनको ये भी पता चला कि वो कीर्तन सुनाता है और Sonamoni की रिक्वेस्ट में एक फ्लूट बना के दिया है, ठीक है, और ब्रांचेस से, पेड़ से फ्लावर फ्रूट्स ये सब देता है. तो ये सब सुन के अब ये एकदम रहा नहीं गया किसे चारुशशि से, एंड चारुशशि बर्स्ट इनटू एंगर. शी हैड थॉट ऑफ तारापदो अ डियर तारापदो guarded closely so that ordinary people might glimpse him yet never be able to grasp him. They would admire his beauty and talent from distance and Charusashi's family would gain glory thereby. तो अब ये एक माइंडसेट है चारुशशि का. चारुशशि ने ये सोचा था कि सब कोई तारापदों को देखेगा और यू नो लाइक
उसे प्रेज करेगा, लेकिन ग्लोरी जो है वो हमारा फैमिली लेगा। मतलब किसी के मतलब चारू तारापद किसी और से मिले, किसी से बात कर, ये चारू शशि को पसंद नहीं था। व्हाई शुड सोनामोनी हैव सच इजी कॉन्टैक्ट विथ हिज सिंगुलर डिवाइनली फेवर्ड ब्राह्मीन बॉय, सिंगुलर डिवाइनली फेवर्ड ब्राह्मीन बॉय यूज करना आंसर स्क्रिप्ट में। ओके, इफ चारूस फैमिली हैड नॉट टेकन हिम इन, हैड नॉट लुक्ड आफ्टर हिम, सो हाउ वुड सोनामोनी ever have seen him? Sonamoni's dada indeed, huh? She burnt all over at the thought. अब वो अपने आप में ये सोच रही है, अगर हम मेरी फैमिली उसे नहीं लाता, मेरी फैमिली उसे देखभाल नहीं करता, तो सोनामोनी को कैसे पता चलता तारापदों के बारे में? और सोनामोनी उसे दादा बुलाती है, हाँ? अब वो ज्यादा, वो जितना सोच ये सब बात, उतना उसे गुस्सा आ रहा है। Why was the charu who had tried to strike the boy down with arrows of hatred so anxious to claim sole rights over him? Understand this so well. Later that day, Charu had a serious rift with Sonamoni over another trivial matter. Up next day, और एक बार Sonamoni और उनसे झगड़ा लग गया। तो total कितना बार झगड़ा लगा? दो बार। She marched into Tarapado's room, found his beloved flute and callously jumped and stamped on it. She was still doing so when Tarapada came in. He was amazed by the image of destruction that the girl presented. अब फिर से सोनामोनी के साथ चारू का झमेला लग गया और वो तारापदों के रूम में आया, उसका फ्लूट लिया, उसे तोड़ने लगी। ठीक है, अब जब तोड़ रही थी तब तारापदो आ गया। तारापदो देख के आश्चर्य हो गया, अब भाई क्या कर ये लड़की? चारू, why are you smashing my flute? He asked. I want to smash it. I am going to smash it. She shouted Charu with red eyes and flushed face and stamping unnecessarily on the already smashed flute. So, देखो उसका height of anger, उसका level of anger. तो जब तारापद ने पूछा कि तुम ऐसा क्यों कर रही हो, तो उन्होंने जवाब दिया क्योंकि मुझे करना है। और वो जो फ्लूट है वो टूट गया है, वो स्मैश हो चुका है, और वो फिर भी स्मैश्ड फ्लूट के ऊपर ही वो जंप कर रही है। Okay, she burst into loud sobs and ran from the room. Tarapado picked up the pieces, turned them this way and that, but it was useless. To wreak destruction on his old innocent flute was so absurd that he burst out laughing. Charu Shashi intrigued him over every day. Ab Tarapado andar aaya, us pieces ko haath mein liya, idhar udhar ghumaya, dekha वेन कुछ भी नहीं होने वाला था। अब वो देख के इतना हंसी आया तारापदों को कि वो हंस दिया। ही वॉज ऑल्सो इंट्रिक्ड बाई द इंग्लिश इलस्ट्रेटेड बुक्स इन मोतीलाल बाबू लाइब्रेरी। ओके, तारापदो हैड कंसिडरेबल नॉलेज ऑफ द वर्ल्ड बट ही कुड नॉट इंटर द वर्ल्ड ऑफ दिस पिक्चर्स एट ऑल। सो ही इज अ ब्राह्मिन बॉय, ही हैड लेफ्ट हिज हाउस अराउंड एट द एज ऑफ 7 or 8। ही हैड अ लॉट ऑफ नॉलेज, ही हैड मिक्सड अप विथ वेरियस काइंड ऑफ ग्रुप्स एंड ट्रूप्स। सो ही हैड इनफ नॉलेज अबाउट वर्ल्ड बट ही डज नॉट हैव एनी नॉलेज regarding this kind of, you know, illustrated books. He tried to do so in his imagination but found no satisfaction in this. Seeing his interest in these books, Motilal said one day, would you like to learn English? Kya tum English seekhna chahte ho? You will understand these pictures then. To fir tum ye sab picture jo hai, illustration jo hai, wo samajh paoge. I would like to learn it, he replied at once. And then and there unhone kaha ki haan, mujhe seekhna hai. So he is very much willing to learn English. Motilal Babu happily engaged the headmaster of the village secondary school, Ram Ratan Babu. Ab ye next character hai, Ram Ratan Babu, MCQ aa sakta hai, to teach the boy English each evening. So ab unko matlab Motilal Babu ne dekha ki is bachche ko itna zyada willingness hai ki wo English seekhe. So Motilal Babu tried to help him by any cost, at any cost. Okay, so he appointed Ram Ratan Babu, who was the headmaster of the village secondary school, to teach the boy, to teach Tarapado English each evening, every evening. ठीक है, तो आज के वीडियो में बस इतना ही करूंगा। देखो 24-25 मिनट ऑलरेडी हो गया है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट पार्ट के साथ, वही लास्ट पार्ट होगा इसका। टाटा, बाय बाय, सी यू।